very good evening. You're watching our special coverage from the holy city of Banaras, and I'm Deep Sachdeva. Over the last many days, you've seen the colors of Banaras, what people in Banaras think. You've seen the flavors coming in also from different parts of the holy city. And also, let's not forget the beauty of the ghats, the Ganges. But this entire coverage is incomplete if we do not put our focus on how Banaras has grown. Has the old Banaras also now seen a new Banaras coming up? The transformation in Kashi. And that's going to be our focus, as right now behind me, you see the famous Rudraksh Convention Center that was inaugurated by the Prime Minister. It's been adorned by Rudraksh. And the Prime Minister also famously said that the journey of the transformation of Banaras, the holy city of Lord Shiva, cannot be complete without the Rudraksh. And this is that Rudraksh on Banaras. And let's not forget, we'll also get talking to the people, to the locals, to the children, the university students also in the Banaras Hindu University. There is also a special Bharat Mata Mandir here in Banaras. So all that and much more on this edition as we continue our yatra. Streets of Banaras, the one big issue that a lot of people will speak about, almost 90% of the people will talk about when you meet them, is traffic. Traffic bahut hai, samay bahut lagta hai. Remember, the distances in the cities are not that great here, but it takes too long for you to travel only because of traffic. But also, this is a city that is the Prime Minister's constituency. And what is it that the Prime Minister is doing next? Before that happens, aap se ek bar bhi puchungi. Aap yahan par ye riksha chalate ho. Itna traffic hai Banaras mein. Kyun itna traffic hota hai? Koi traffic niyam palan nahi kar raha hai. Aur tourist bhi zyada aate hai na. Sab gaadi aa raha hai, 4-wheeler, 6-wheeler. Is traffic ka ilaaj kya hai? Sab ek line se chalenge tab to. Achha. लेकिन ये बताइए, इस ट्रैफिक का इलाज है, प्रधानमंत्री ने यहाँ डिसाइड किया कि रोपवे बनेगा, इस रोपवे के बारे में कुछ जानते हो? हाँ, रोडवे से थोड़ा कम होगा. क्या है ये रोपवे, क्या होगा, कैसे होगा? इसे बाहर से आए तो डायरेक्ट, जिसको टाइम बचाना है तो डायरेक्ट दर्शन करेंगे काशी विश्वनाथ, उसको डायरेक्ट अपना घर जाएंगे. जो नीचे उतरना है बहुत कम ही उतरेंगे, तो ट्रैफिक कम लगेगी. आपको लगता है इस पूरे रोपवे बन जाने से लोगों को आराम मिलेगा? रोडवे आपको भी आराम मिलेगा? आराम मिलेगा, इधर को लोकल व्यक्ति को बहुत कम मिलेगा. आप लोग ट्रैफिक में कितना समय निकालते हो रोज, कितने कितने जैम मिलते हैं? आधा घंटा, 20 मिनट जैम मिलता, 2 घंटा मुश्किल से, 2 घंटा. छोटे छोटे रस्तों में भी इतना भयंकर जैम? कोई बड़े आ गए तो ही ट्रैफिक ज्यादा होता है, नहीं तो छोटे मोटो तो सभी शहर में होता ही है, उतना नहीं. आप लोग कहाँ से हैं? हम लोग बॉम्बे से आज ही आए हैं, और हमारे को यहाँ की जो व्यवस्था है बहुत ही अच्छी, बहुत ही सुचारू रूप से लग रही है. और रही बात यहाँ पर आप मोदी जी का पूछना चाहते हो, तो मतलब आप बताना चाहते हैं? हाँ, मैं बताना चाहता हूँ और आप पूछना चाहते हो. तो हम जितने भी लोगों से मिले हैं, उनका माहौल हमारे को बीजेपी के फेवर में सारा लग रहा है यहाँ पर. अच्छा. ठीक है ना? और हमारे को ऐसा लग रहा है कि वन साइड नॉन स्टॉप, वो 400 बोल रहे हैं, हम 400 से भी ऊपर बोलना चाहते हैं. लेकिन महाराष्ट्र में तो कह रहे हैं खूब खिचड़ी पक गई है, कौन असली पार्टी है, नकली पार्टी, किसी को पता नहीं चल रहा. नकली और असली तो देखो, जो उम्मीदवार है उसको ही मन नहीं, उसको ही नहीं मालूम है नकली और असली क्या है. नकली और असली का कोई मुद्दा नहीं है, ओनली हिंदुत्व का मुद्दा है, हिंदुत्व को लाना है. तो बट विकास भी है, आपको लगता है कि विकास, विकास बहुत हुआ है काशी में? विकास गंगा से लेके टेम्पल से लेके रोडवे भी बन रहा है, ओवर ब्रिज बन रहा है, और जैसे नोकल भी है, नोकल को भी बहुत आराम मिला है. तो भाजपा सरकार यहाँ का बहुत अच्छा. और आपका एक बड़ा BCCI का क्रिकेट स्टेडियम बन रहा है यहाँ पर, जो सबसे बड़ा स्टेडियम बन रहा है. यहाँ आगे जाके राइट में आपका फुटबॉल स्टेडियम बन रहा है, तो उससे भी थोड़ा डेकोरेशन हो रहा है बनारस में, बहुत अच्छा लगता है. और आप नमो घाट घूम के आए? नहीं मैडम, नमो घाट तो नहीं घूम के आए हैं, लेकिन जितनी जगह गए हैं वहाँ तक व्यवस्था हमारे को अच्छी लगी. ट्रैफिक जाम तो नो डाउट हमारे को भी मिला है, ऐसा नहीं है, ट्रैफिक जाम मिला है, वो आपकी बात सही है. और चाचा जी से आपको बहुत अच्छा है जानकारी, जानकारी सबके पास है, बनारस में हर कोई जानकार है, ये बात सही है. आखिरकार प्रधानमंत्री की कंस्टिट्यूएंसी है, महाराष्ट्र में या मुंबई में लोकल है, ठीक है, वहाँ मेट्रो चलती है, लेकिन बनारस में तो रोपवे आ रही है, और ये देश का पहला अर्बन रोपवे बनने वाला है कि रस्सी से लोग इधर से जैसे वैष्णो देवी में ट्रेवल करते हैं. कोई भी चीज को अपन सही करने के लिए उसमें समय लगता है. जैसे एक अपना परिवार है, परिवार के समझ लो 5 मेंबर है, अपन 5 मेंबर एक ही 1 BHK में रहते हैं,
उसको भी अपन एक बार के लिए कंस्ट्रक्शन में डालते हैं ना तो घर वालों को तकलीफ होती है, बराबर है ना। तो मोदी जी तो इतना बड़ा देश चला रहे हैं, इतना बड़ा देश चला रहे हैं, तो कोई चीज को सुचारू रूप से करने में समय तो लगेगा ना। आज अपन कोई चाबी तो है नहीं, चाबी खोल ली और काम हो गया, ऐसा तो काम कभी हो नहीं सकता है। तो उनको सीट पे आवे सिर्फ 10 साल हुआ है, 10 साल में इतना बढ़िया उन्होंने काम किया है, और भी काम कर रहे हैं, तो काम में समय तो लगेगा ना। वो कोई मैजिक का चाबी तो है नहीं कि वो कर देंगे सही, सब चीज सही हुई है। और इस बार जो अगर वो कुर्सी पे बैठेंगे तो जितना उन्होंने काम किया है उससे कई ज्यादा गुना 5 साल में आपको काम और नजर आने वाला है, ये हमारा पर्सनल व्यू है। चलिए बहुत बढ़िया, यहाँ पे कुछ मुझे आंटीज भी नजर आई, आप भी कुछ कहना चाहती है? बनारस में विकास नजर आता है, विकास हुआ है? हम तो फर्स्ट टाइम आए हैं। कैसा लग रहा है? अच्छा है। क्या है विकास में, क्या क्या देखा आपने? घूमना चालू किया है, सब अच्छा ही लग रहा है। आप आंटी जी आप कहाँ से है? आप कहाँ से आए? मुंबई से। मुंबई से आए? अच्छा। मुंबई से आए हैं घूमने के लिए या देखने? मुंबई से बनारस देखने के लिए आए हैं, काशी विश्वनाथ देखने आए हैं। आज ही घूमे हैं, रात को आया था, अच्छा लगा है। आप अगर यहाँ देखें बनारस में, देर इज दिस बोर्ड ऑल्सो दैट यू सी विरासत भी विकास भी, एंड क्लियरली इन अ सिटी लाइक बनारस दैट इज द होली टेम्पल सिटी, a city again drowned in spirituality, a city you know rich in traditions, culture, but then clearly when you talk of a lot of modern facilities in this you know city now, you see a lot of changes, and that is why I think talking to these people made a lot of sense, because they are also speaking about a lot of vikas. Now see, we have come here to the Varanasi Ropeway Vidyapeeth station here. This is a new concept here in Banaras, a city that is plagued in a lot of issues, especially when it comes to transportation, to traffic. There was a lot of research ki kya kiya jaye, what can be done to ease the troubles of people, you know, to ease the comfort of people. There was also an attempt to think whether a metro is going to be feasible, whether a metro project can actually also take over, but that did not happen. So the answer came in the form of a ropeway. Now the ropeway is going to be an interesting concept, because for this again there are right now 3 stations that have been chosen, and you're looking at a good amount of work that already has been done. Now this is the Vidyapeeth station where we are standing from, and you're seeing this reportage. This almost is in the last leg of its completion. We'll also be showing you more images of what the top floor of this station looks like. We spoke to authorities here who said that this entire work, remember, has been in progress for less than a year. All this started in the July of last year, 2023, and then work picked up pace. And we are learning that as soon as the September of this year, September 2024, you could be looking at the Varanasi Ropeway that will become a reality. Now the length right now is a 3.85 kilometer. This is in the first phase. And in the second phase, this could also be, pushed forward. You'll be looking at more stations that will be added. And this is all the work that continues to go on here. Much like a metro station that you see in your city, you have this huge station here that has most facilities for ticketing, for comforts, and a lot of other things for customers, for tourists, all there on the top floor. And there has been an attempt to ensure that this entire project is expedited, considering in mind the kind of footfall, remember, that you see in Banaras. Now, according to only official data, ladies and gentlemen, more than 8 crore tourists have touched down in Banaras in just the last 1 year. Look at the numbers, 8 crore. Now, a city like Banaras that is frequented not just by a lot of domestic, people coming in, visitors coming in. You have a huge number of tourists coming in from foreign countries. And that is why you have a world-class ropeway that is being put in here. This is a ropeway again that has been commissioned by the government here with a lot of assistance that has come in from Switzerland. And you must have noticed this beautiful orange-colored gondolas. Again, they have come in from Switzerland. Look at this, Varanasi, city of temples. You've seen this on the social media. A lot of you have been sharing these images, wanting to find out what is this, ki kab banega, kab tayar hoga, kitna samay lagega. So the answer to all this is very soon.
यू लुकिंग एट वर्क दैट कंटिन्यूस 24/7 365 डेज इन ईयर टू इंश्योर दैट दिस रोपवे गेट्स रेडी इन अ क्विक टाइम फ्रेम. नाउ this is the entire route that it's going to be taking from the Kant station to the Vidyapeeth station here, and then remember it goes down to Rath Yatra. And clearly this 3.85 kilometer stretch right now, like I said, is going to be expanded later. It's going to be expanded to ensure that it covers more parts of Banaras. Now when you talk of the transformation in the city, a lot of things which are now visible have been done in the last 10 years, which are the two terms of the Prime Minister. The Prime Minister, who's also a Sansad, he's also a parliamentarian from Banaras. Now the opposition says aisa koi vikas nahi hai jo dikhta nahi hai, vikas hota rehta hai. But clearly if something like this, remember, it becomes a reality, this could go a long way in helping people, in easing their troubles, in easing a lot of discomfort that people otherwise face. And do remember, a lot of big ticket investments, a lot of big ticket investment projects have come into Banaras over the last many, many years. Every time the Prime Minister is here, you see him launching these projects. And all these projects right now, whether it's the Kashi Vishwanath corridor, whether it is, remember, the biggest cricket stadium also that is being constructed here in Banaras, to the Namo Ghat that also you have seen here on Times Now, to it having the first floating CNG station here on the Ganges, to a lot of additional beds that have been put in at the BHU, lot of cancer care focus also that has been done, to the Rice Research Institute that is going to be helping, you know, India in its growth trajectory, the Indian farmers. So you name it and you have it. So clearly a lot of interesting things that are happening in Banaras, much like the Kashi Vishwanath corridor that a lot of people were waiting for. Now this is the next project, the gondola, that the people of Banaras, a lot of tourists especially, have been waiting for, asking when will this project begin. And we are learning that as soon as the September of this year, you could see the trial runs that could begin, that could continue for about 2 to 3 months. And if all goes well, by the end of this year, that is by the end of 2024, we essentially could see these gondolas not here parked, but perhaps up in the air. And this is exactly how you will see the transformation of Banaras that will continue. The city of Banaras, ladies and gentlemen, is not just known for the ghats, for the spirituality, for the oneness, but also equally for the BHU or the Banaras Hindu University, where hundreds and hundreds of students come almost every year from all walks of life, from different parts of the country, to be a part of a legacy that dates back to history. And clearly, when you're in BHU, students have a very strong opinion. You've also seen a lot of politics about BHU when it comes to different political parties. Because you have the youth population here, what is the kind of resonance that a lot of issues that the opposition in particular is also raising? It'll be good to find out from a nice bunch of, you know, I'll say that all of them are students in their own right. A lot of them are looking for jobs. Have they found their jobs or not? Naukri mili hai, nahi mili hai? Ya kya chal raha hai in sabki life mein? Kaise desh ko dekhte hai? These are things that we'll start speaking to all of them one by one. Aap se shuruaat karte hain. Aap sab log BHU mein hai aur jo बाहर से आप लोगों को देखते हैं वो कहते हैं कि आप लोग बहुत प्रिविलेज्ड हैं, यहाँ एडुकेशन बहुत अच्छी मिलती है, सुविधाएं बहुत अच्छी मिलती हैं. आप कैसे देखते हैं सबको? मैम, ये बेशक ये बात सही है कि हम लोग अगर काशी हिंदू विश्वविद्यालय में पढ़ते हैं, केंद्रीय विश्वविद्यालय हैं, तो यहाँ पर सुविधा और संसाधन की कमी नहीं है और ये सर्वविद्या की राजधानी भी है. और लोकसभा 2024 में जो चुनाव का जो विषय होगा वो शिक्षा होगा, स्वास्थ्य होगा, रोजगार होगा, महिला सुरक्षा होगा, किसान होगा, नौजवान होगा, खेत होगा, खलिहान होगा, इन सारे मुद्दों को हम लेकर के और देखेंगे कि विकास होगा, विरासत होगा, इन सारे मुद्दों को हम देखेंगे कि समग्रता में कौन से दल और कौन सा नेतृत्व काम करने वाला है. यदि जो सरकार वर्तमान में काम कर रही है तो के जो वादे थे पूर्व कि क्या अपने वादों के साथ उस 100% खड़ी पाई गई है या मैंने अधिकतम कार्य कर पाई है, या जो अन्य विपक्ष के जो दले हैं उनकी क्या घोषणाएं हैं, क्या उनकी जो पूर्व में सरकारें थी तो क्या वो जो कहती थी वो करती थी, इन सारी बातों को हम लेकर के उचित मूल्यांकन पे आएंगे और उसके बाद हमारा मतदान होगा.
ठीक है, लेकिन ये क्यों कहा जाता है कि BHU के स्टूडेंट्स बहुत नाराज रहते हैं, बहुत जल्दी नाराज हो जाते हैं किसी भी नेता से? नहीं, नाराज नहीं हो जाते हैं। हाँ। नेता ही गलत करते हैं तो नाराज हो जाते हैं। कौन नेता क्या गलत करते हैं? तो कोई भी कोई गलत किया, जैसे अभी हमारे बड़े भी यहाँ रिसर्च स्कॉलर सभी बड़े भाई हैं, अभी फेलोशिप का मामला था इन लोगों का 2007 से 36 दिन भैया यह आंदोलन भी किए थे, उसमें VC साहब कमेटी बनाए और अभी कमेटी बनी है, उस पर कोई निर्णय नहीं आया है। इन लोगों का 2007 से 8000 रुपया फेलोशिप पर मंथ मिलता है रिसर्च स्कॉलरों को, और अभी तक वही 2024 चल रहा है, वही रिपीट किया जा रहा है। तो इन लोगों की मांगे हैं, इसलिए लोग नाराज होते हैं। ठीक है, आप नाराज हैं, खुश हैं? नहीं, नाराज वाली बात ही नहीं है, क्योंकि देश अपना है तो यहाँ के नेता भी अपने हैं। लेकिन बात यह है कि किसी भी जैसे शोध जो होता है, रिसर्च होता है, उसमें बार बार गुणवत्ता की बात होती है। तो गुणवत्ता उसी हिसाब से हो पाएगा जब उसके हिसाब से सुविधाएं हो। हमारे पास न रहने की समुचित व्यवस्था हो पा रही है, न खाने की समुचित व्यवस्था हो पा रही है, कहीं जाना है सर्वे करना, उसके लिए पैसे नहीं है, फिर रिसर्च का क्या तरीका होगा, कैसे रिसर्च करेगा आदमी? तो ये एक बहुत बड़ा मुद्दा है, जिसके तहत यहाँ बहुत सारे आंदोलन भी हुए लेकिन उसका कोई रिजल्ट नहीं आया। दूसरी चीज़ ये है कि जो शिक्षा के साथ साथ रोजगार, अगर हम शिक्षित हो रहे हैं तो उसका कितना हमारे जीवन में, उसको रोजगार के माध्यम से, नौकरी के माध्यम से हम अपना जीवन बेहतर बनाएं। अब बिकॉज यू हैवंट स्पोकन, अब क्लियरली ये नजर आता है कि देर आर सम पीपल हु बिलीव कि बहुत कुछ हुआ है, बट देर आर सम पीपल हु बिलीव कि बिल्कुल कुछ नहीं हुआ। अब दोनों ही व्यू पॉइंट शायद गलत है, क्योंकि डेमोक्रेसी है, सबकी राइट है कि क्वेश्चन करें, कुछ भी बोले। आपको क्या लगता है? मुझे बींग अ स्टूडेंट ऑफ बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी और काशी में रहने के साथ साथ एक बात तो बिल्कुल क्लियर है कि डेवलपमेंट हुआ है, क्योंकि डेवलपमेंट का लेवल पहले हम कहाँ तक सोचते थे, हमारी सोच की सीमा शायद भारत में किसी एक जिले, किसी एक ग्राम, किसी एक ब्लॉक, किसी एक राज्य तक सीमित थी। लेकिन आज हम इंटरनेशनल लेवल पर भारत के डेवलपमेंट का आंकड़ा देखने को तैयार हुए कि भारत डेवलप होकर किस लेवल तक पहुंचा है। इसके साथ ही भारत का परिदृश्य कैसा बदला है मैं थोड़ा बताना चाहूंगी, क्योंकि मैं चंदौली जनपद से हूं, और चंदौली जनपद से कहां से हूं तो लोग आज से 10 से 15 साल पहले कहते थे नक्सल बेल्ट, नौगढ़ और चकिया का इलाका जो है नक्सल बेल्ट कहा जाता था। मैं वहां की रहने वाली हूं। मैं बड़े गर्व के साथ आज आपके इस इंटरव्यू में बोलने वाली हूं कि मुझे गर्व है कि उस नक्सल, जिसे कांग्रेस ने नक्सल बेल्ट बनाकर छोड़ दिया था, उस नक्सल बेल्ट का विकास करके आज वहां से भारत का गृह मंत्री और वर्तमान में रक्षा मंत्री देने वाली सरकार केंद्र में बैठी है। तो मुझे गर्व होता है कि भारत का विकास इस स्तर पर है कि एक नक्सल बाड़ी को बर्बाद कर दिया, तबाह कर दिया और वहां विकास की गंगा ले जाकर बहा दिया। तो मैं उस विकास की बात करती हूँ। मैं विद्यार्थी हूँ, काशी में रहती हूँ, तो काशी में विकास और रोजगार कहाँ है इसकी भी बात बहुत बार उठती है। तो रोजगार मैं कहाँ देखती हूँ? बनारस के अंदर बनने वाले टूरिज्म में देखती हूँ, क्योंकि हम लगातार आंकड़े सुनते हैं, इतने लाख लोगों ने बनारस में दर्शन करने आए, इस स्थान पर गए, यानी इतना टूरिस्ट आ रहा है। तो टूरिस्ट आ रहा है तो एक सामान्य व्यक्ति जिसकी एक छोटी सी चाय की दुकान है, उसके भी व्यापार में ग्रोथ हुआ है यहाँ पर। जो इवन नाउ में आज एक नया ट्रेंड बनारस ने बनाया है कि सड़क पर तो बहुत जाम लगते थे, गंगा जी में भी जाम लगने लगा। तो वो बनारस है कि आज इतने लोग नाव की यात्रा करें, यानी पर्यटन का विकास हुआ है। यानी कि बनारस के अंदर एक सामान्य वर्ग जो बिल्कुल गरीबी की मार झेल रहा था, उसे कहीं ना कहीं अपने रोजगार को एक वृहद स्तर देने का मौका मिला है। ठीक है, आप अग्री करते हैं जो इन्होंने कहा? जी देखिए, मैं सीधी सी बात कहना चाहूंगा कि सुर्खियों की सरजमी के लिए सराफी कौन करता है? सुर्खियों की सरजमी के लिए सराफी कौन करता है? और जब सर चढ़ा सर ताज, फिर सलामी कौन करता है? इस देश में 100 से भी अधिक पार्टियां हैं, तमाम पार्टियां अपने सामर्थ्य अनुसार चुनाव भी लड़ रही हैं, कोई जीतेगा कोई हारेगा। और फिर मोदी जी ने अभी पिछले इंटरव्यू में, किसी इंटरव्यू में कहा कि फिर हम एक साथ मिलकर के देश को चलाएंगे। तो हमारा देश विभिन्नता का देश है, बहुत सारी भाषाएं हैं, बहुत सारे व्यंजन हैं, बहुत सारे अलग अलग प्रकार के लोग हैं, फिर भी एक संघ मिल करके एक देश का निर्माण हुआ। तो यहाँ भौगोलिक दृष्टिकोण से विकास होनी चाहिए, उसके बाद शिक्षा में विकास होना चाहिए, रोजगार में विकास होना चाहिए। क्योंकि हमारे माता पिता धान काट के, गेहूं बेच के हमको यहाँ पढ़ाने भेजे हैं, और फिर हमसे कहा जाए कि बेटा तुम भी पकौड़ा तलो, तो उनके साथ नाइंसाफी होगी। तो हमें इस पर भी ध्यान देना चाहिए। दूसरी चीज़, स्कॉलरशिप की मुद्दा हुआ, छात्र संघ के मुद्दा, देश के फिनांस मिनिस्टर को कहना पड़ रहा है निर्मला सीतारमण को, हमारे पास पैसे नहीं है चुनाव लड़ने को। सुचित्रा वो जगन्नाथपुरी की एक महंती मैम थी जो कांग्रेस से कैंडिडेट थी, उन्होंने अपना टिकट वापस किया, हमारे पैसे नहीं है। तो इस लोकतंत्र में
पूंजीवाद और परिवारवाद आज हावी है। इसी यूनिवर्सिटी के छात्र हुआ करते थे राज नारायण, जो एक गरीब परिवार के बच्चे थे जिन्होंने इंदिरा को हराया था। इसी यूनिवर्सिटी में हुआ करते थे हिंदी आंदोलन के जनक देबू दादा। इसी यूनिवर्सिटी के आज छात्र हैं, हमें गौरव होता है मनोज सिन्हा जो कश्मीर को संभाल रहे हैं। तो इस हर एक विश्व डीयू में छात्र संघ है, जेएनयू में छात्र संघ है, तो बीएचयू को भी छात्र संघ चाहिए कि इस इलाके से भी वो युवा निकले जो कंस की भाषा बोलने वाले कन्हैया को मुंह तोड़ जवाब दे सके। वाह, so I think it's been a fascinating conversation and as expected you've heard all sides have their own strong viewpoints and because these are students a lot of them have also discussed a lot of data points, a lot of other things. It all depends now on what happens on June the 4th, but as always when you're in BHU you will also see the chants of Har Har Mahadev and I think that's a good note to end this conversation on. What is at focus here is that will this Vikas Yatra that the Prime Minister has started in Banaras, will this pave the way to ensure that the BJP picks up the biggest ever record margin for Narendra Modi, its Sansad from Banaras? And also it's a test of the I&A alliance because this is where their entire PDA formula does not work. You're looking at both the Congress and the SP that have joined hands. Also a test of a lot of regional parties, a lot of caste arithmetic that is at push. And like people famously say ki Delhi ka rasta Uttar Pradesh se jata hai. So what is it that we will know on June the 4th? Only time will tell. But as always, Times Now will keep you ahead for the moment. Thank you for watching our special coverage. See you soon.